हमने सिर्फ डेयरी फार्मिंग नहीं, डेयरी फार्मिंग के साथ अपना खेती बाड़ी का काम भी करते हैं। हमारा बचपन का सपना था कि इंडियन आर्मी में जाना है, पर हाइट की वजह से हमने कभी इंडियन आर्मी के फॉर्म ही नहीं डाला। कुछ दोस्तों बोलते हैं तुम्हारा हाइट की वजह से तुम कभी इंडियन आर्मी में सिलेक्ट नहीं हो पाओगे। ये तो सच है, जब इंडियन आर्मी में हाइट नहीं होगे तो कभी सिलेक्ट नहीं हो पाओगे। और हमारा इंटरेस्ट आ चुका था खेती बाड़ी के साथ डेयरी फार्मिंग पे। हमने सोचा था हमें जो भी काम करते थे उसको हमने कंटेंट के माध्यम में दुनिया को दिखाएंगे, और हमने शुरू किया था कंटेंट क्रिएशन। और आपकी वजह से हमने कुछ ग्रो कर रहे हैं, और ऐसे ही हमको सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय, वंदे मातरम।